नमस्कार। विनोद की रसोई में आपका फिर से स्वागत है। आइए आज हम बनाने जा रहे हैं राइस बॉल कस्टर्ड, यानी हम चावल के आटे का मीठा बनाएंगे, वो भी कस्टर्ड में। उसके लिए हमने राइस लिया हुआ है, यानी चावल का आटा करीब 1 कटोरी, यानी ये है हमारे 100 से 150 ग्राम के बीच में है ये। और इसमें हम चीनी लेंगे, ये करीब 100 ग्राम के करीब है ये। और इसको थोड़ा मीठा बनाएंगे। और ये थोड़ी सी पिसी इलायची है। और हम इसमें कुछ मेवे ले रहे हैं, जिसमें बादाम, काजू और थोड़े से पिस्ते, जिनको हमने तीनों मेवे को हल्का हल्का काट लिया है। और हम ये कस्टर्ड लेंगे, कस्टर्ड पाउडर। और इसमें कस्टर्ड पाउडर करीब हम 1.5 से 2 चम्मच लेंगे। और हम आधा किलो फुल क्रीम दूध ले रहे हैं। सबसे पहले हम दूध को बॉयल करेंगे और उसके बाद इसकी राइस बॉल बनाएंगे। आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। इसमें करीब हमने 1 कप पानी, इसमें हम 1 कप पानी ले रहे हैं। और इसमें हम थोड़ी सी चीनी भी डालेंगे। इसमें करीब चीनी हम 2 से 3 बड़े चम्मच हम डाल रहे हैं। और इसको हम पिघला लेंगे। पीछे हमने चीनी को भी इसमें पिघला लिया है। और इसमें हम थोड़ा सा पिसी हुई छोटी इलायची डालेंगे। और बाकी अभी हम बाद में डालेंगे। और पानी भी हमारा ये खौल गया है, यानी पक गया है पानी। और संग में ही इसमें अब हम ये जो हमने चावल काटा है ये हम डालते जाएंगे। और इसको हम कायदे से इसको पका लेंगे। और आँच को थोड़ा धीमा ही रखेंगे। अगर आपको थोड़ा सूखा लगता है, थोड़ा इसमें पानी डाल के इसको थोड़ा गीला कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ा सा हमें इसमें इसको पकाना है इसको, इसलिए थोड़ा सा हम पानी और डालेंगे। और इसको थोड़ा सा धीमी आंच पे इसको हम पका लेंगे इस तरह। और इसको बराबर से चलाते जाएंगे। देखिए चावल भी हमारा अच्छे से पक गया। इसको ज़्यादा देर बहुत देर पकाने की जरूरत नहीं है, बस मुश्किल से 2 से 3 मिनट। बाकी को इसको हम दूध में पकाएंगे। अब इसको हम ठंडा होने देंगे, जब तक हमारा चावल का आटा ठंडा हो रहा है। और जब तक दूध को बॉयल कर लेंगे। लीजिए हमारे चावल का ये जो हमने डो बनाया है, इसको ये ठंडा हो गया है। अब इसको हम हल्का सा हाथ से मसल लेंगे। और इसके छोटे छोटे से हम गोले बना लेंगे। और इसको बहुत ज़्यादा ठंडा करके नहीं करना है, नहीं तो ये ठीक से गोले बनेंगे भी नहीं। इसके इस तरह छोटे छोटे हम देखिए जैसे छेना होता है, इसी टाइप से ये बन के हमारा ये राइस बॉल तैयार हो जाएगा। और इसी तरह हम इस तरह तैयार कर लेंगे। और दूध भी हमारा बॉयल हो रहा है। लीजिए हमने इस तरह की सारी राइस बॉल इस तरह तैयार कर ली है हमने। और ये जैसे छोटे कंचे होते हैं, यानी छोटे नींबू, उस टाइप में हमने छोटे छोटे बनाए हैं। और आइए बनाना शुरू करते हैं। अब हम कढ़ाई लेंगे और इसमें हमने दूध बॉयल कर लिया था। अब ये दूध हम डाल देंगे। दूध अच्छे से हमने इसको पका लिया था पहले से, और गाढ़ा भी हो गया है। अब इसी दूध में अब हम ये राइस बॉल ये डाल देंगे।
और इसको धीमी आंच में करीब 10 से 15 मिनट इसको हम पकने देंगे इसी तरह। और इस तरह की स्वीट बहुत बढ़िया लगती है खाने में। आप इसको चाहे ठंडा सर्व करें या गरम, दोनों ही तरह से अच्छा लगता है। अब हम एक कटोरी में कस्टर्ड को घोल लेंगे, और कस्टर्ड को जब भी घोले तो ठंडे पानी में या ठंडे दूध में ही घोलें उसको, और गर्म पानी में बिल्कुल नहीं तो उसमें लम्स पड़ जाते हैं। अब एक कटोरी में हम इसमें करीब 1 से 1.5 चम्मच हम इसमें कस्टर्ड लेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है, तो इसके लिए हम 1 चम्मच से 1.5 चम्मच ही डालेंगे। नीचे हमने इसमें करीब 1 से 1.5 चम्मच निकाला हुआ है, और इसमें हम थोड़ा सा नॉर्मली पानी डालेंगे, थोड़ा सा, और इसको हम मिक्स कर लेंगे। जैसा आपको हमने बताया कि इसको हम गर्म पानी में या गर्म दूध में इसको नहीं खोलेंगे, नहीं तो इसमें गुलटियाँ पड़ जाएंगी। देखिए ठंडे पानी में डालने से या दूध में इसमें गुलटियाँ बिल्कुल नहीं रहेंगी। और हमारा ये कस्टर्ड का घोल हमने तैयार कर लिया है। देखिए हमारा ये राइस बॉल ये भी पकना शुरू हो गए बढ़िया। हाँ, दूध भी गाढ़ा हो गया काफ़ी। और इसी तरह इसको हम करीब 10 से 15 मिनट इसको इसे पकने देंगे। अगर थोड़ा दूध कुछ कम लग रहा है तो आप दूध थोड़ा डाल भी सकते हैं इसमें, मगर इसको हम आधा किलो दूध में ही बना रहे हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उसे लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसको सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। जो कभी कभी मेहमान आ जाते हैं घर में, तो आप इस तरह की स्वीट डिश बना के आप उनको सर्व कर सकते हैं। और देखने बिल्कुल ये छेने जैसे लग रहे हैं। और इसमें जब इसको हमने चावल को पकाया था तभी हमने थोड़ा चीनी डाल दिया, जिससे इसमें अंदर भी इसमें थोड़ी सी मिठास आ गई है। और इसमें हम चीनी भी डाल देंगे। और चीनी को फौरन पहले ना डालें, करीब 10 मिनट पकने के बाद चीनी डालें। अब इसको धीमी धीमी आंच पे हम पकाएंगे। अब इसमें हम इलायची डाल देंगे पिसी हुई। और लीजिए करीब 15 मिनट हो गए हैं इसको पकते हुए, और इसको भी हमने चेक किया है, तो थोड़ा सा और इसको हम हल्का सा पकाएंगे। और लीजिए इसको अब इसमें हम ये कस्टर्ड डाल देंगे घुला हुआ, और इसको हम एक बार मिक्स कर लेंगे बराबर से, क्योंकि ये बना होता है, इससे बैठ जाता है ये नीचे। अब इसमें हम धीमी धीमी आंच पे डालते जाएंगे इसको, और इसको हम चलाते जाएंगे। देखिए काफी गाढ़ा हो गया है ये। अब हम गैस ऑफ कर देंगे, और संग में थोड़े से मेवे डाल देंगे इसमें। और कुछ हम ड्राई फ्रूट्स डेकोरेट करने के लिए ऊपर से रख लेंगे। अब इसको हम गैस ऑफ करके इसको कुछ देर ठंडा होने देंगे, और इसको तब हम सर्व करेंगे। देखिए इस तरह ये बिल्कुल तैयार हुए हैं। और लीजिए ये कुछ ठंडा हो गया है। आप चाहे तो इसको ठंडा या गर्म कैसे भी इसको सर्व करें, दोनों तरह से अच्छा लगता है। अब इसको हम सर्व करेंगे, और देखिए कितने बढ़िया बने हुए हैं, बिल्कुल छेने और या रसमलाई की तरह है बिल्कुल ये। लीजिए इसको सर्व करने के लिए हमने एक कटोरी में निकाल लिया है। अब इसको हम ड्राई फ्रूट से इसको हम डेकोरेट कर देंगे। इसमें थोड़े थोड़े से मेवे डाल देंगे ऊपर से।
इसमें बादाम, काजू और थोड़े से पिस्ते इस तरह डाल देंगे और ये खाने में बहुत ही बढ़िया बना हुआ है। आप इसको हमारे दिए तरीके से इसको बनाएं और उसको एक बार ट्राई जरूर करें और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।